अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, मैं फरजाना मेहमान आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ चिकन कोरमे की रेसिपी। जो अक्सर हम लोग शादी और दावत वगैरह में कोरमा खाते हैं। अगर आप लोग के घर मेहमान आ रहे हैं तो झटपट और जल्दी से इस रेसिपी को निकालें और थोड़ी सी देर में ही 15 से 20 मिनट में आपका कोरमा तैयार हो जाएगा। तो आइए इसे बनाने के लिए देखते हैं हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है।